हेलो गाइस, मेरा नाम है फिरदौसी और आप देख रहे हैं 3x टेक। तो आज हमारे पास वीवो का Y69। तो चलिए इसके करते हैं अनबॉक्सिंग और आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए। हमारे पास वीवो का Y69 60 मेगापिक्सल ऑफ मूनलाइट सेल्फी। आपको इस सेल्फी 60 मेगापिक्सल का आप मिल जाता है और 3 GB की रैम, 32 GB का रोम, मूनलाइट ग्लो और आपको फास्टेस्ट फिंगरप्रिंट इसको मिलता है और 5.5 इंच का HD डिस्प्ले जो आपको दिया गया है। तो फटाफट से करते हैं बॉक्स को ओपन। तो ये रहा वीवो का Y69। तो इसे करते हैं साइड में। तो फटाफट से दिखाते हैं आपको बॉक्स के कंटेंट्स की, आपको क्या क्या है इसके अंदर जो है दिया गया है। तो सबसे पहले ये रहा सिम ट्रे और आपको इसमें फ़ोन केस भी दिया गया है जो कि बहुत ही अच्छी बात होती है। और ये रहा क्विक स्टार्ट गाइड और ये वारंटी कार्ड। और ये रहा यूज़र गाइड। और ये रहा सिम ट्रे। आपको इसमें जो वो हाइब्रिड सिम स्लॉट नहीं दिया गया, आप इसमें दो माइक्रो सिम और एक SD कार्ड लगा सकते हैं। ये रहा इसका ईयरफोन और ये रहा इसका USB केबल। और ये रहा इसका चार्जर की जो रेटिंग है वो 5 वोल्ट एम्पेयर का चार्जर है। और आपको बॉक्स में जो वो कुछ भी नहीं मिलता है। तो बॉक्स करते हैं साइड में, लाते हैं फ़ोन को अपने पास और करते हैं इसे फटाफट से ओपन। तो ये रहा ओपन वीवो कैमरा म्यूजिक पावर बाय एंड्रॉयड। तो ये रहा इसका पावर की और वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन। और ऊपर की आपको कुछ भी नहीं दिया गया है। ये रहा 13 मेगापिक्सल का कैमरा सिंगल LED फ्लैश लाइट के साथ और 3.5 mm का जैक। और ये रहा वीवो की ब्रांडिंग। और ये रहा फिंगरप्रिंट। तो फ़ोन जो वो दिखने में काफ़ी जो वो सुंदर लगता है। तो ये हो गया हमारा फ़ोन ओपन। वन टच OS जो कि बेस्ड है एंड्रॉयड पे। आपको इसमें जो वो स्टॉक एंड्रॉयड का एक्सपीरियंस जो आपको नहीं मिलेगा। फटाफट से कर देते हैं इसको कंप्लीट सेटअप को। तो ये हो गया हमारा सेटअप कंप्लीट। तो सेटअप हो गया है कंप्लीट और फटाफट से चलते हैं जो इसकी सेटिंग में कि क्या कुछ जो आपको इसमें दिया गया है। तो ये रहा मोर सेटिंग और अबाउट फ़ोन और ये रहा अबाउट फ़ोन। और आपको जो इसमें एंड्रॉयड का 7.0 नूगट दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आपको इसमें नेविगेशन बार ऑन स्क्रीन नहीं दिया गया है। और बात करते हैं इसके कैमरा की, तो आपको इसका मेन हाईलाइट फीचर है 60 मेगापिक्सल ऑफ फ्रंट फेसिंग कैमरा। तो ये देखिए मैंने जो अपनी सेल्फी ली है, पिक्चर थोड़ी सी शेकी आई है बट आपको डिटेलिंग जो काफ़ी अच्छी मिल जाती है। और जब आप बात करते हैं इस रियर कैमरा की, तो आप देख सकते हैं क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। एवरेज कैमरा है, ठीक ठाक कैमरा है, बट जो आपको सेल्फीज में जो वो काफ़ी अच्छी मिलती है। ये रहा मेरे तरफ से वीवो का एक छोटा सा अनबॉक्सिंग। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो जय हिंद, वंदे मातरम।